करते हैं आपके अपने YouTube चैनल G2 मेडिसिन नॉलेज में। दोस्तों हम बात करते हैं टोरेक्स कफ सिरप अलविदा खांसी के बारे में। दोस्तों ये टोरेक्स कंपनी का होता है जो हमको बड़ी आसानी तरीके से हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। दोस्तों ये सिरप खांसी में बहुत ही लाभदायक माना जाता है और यदि हमें खांसी सूखी हो या बलगम वाली हो, दोनों में बहुत बेहतर तरीके से काम करता है। क्योंकि एज 18 साल से ऊपर है उनको 10-10 ml सुबह शाम लेने से उनकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना है। थैंक यू। यदि आप चैनल पर नए हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन वाली घंटी ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।